हरिओम तत्सत, हरिओम तत्सत, हरिओम तत्सत। ओम शांति शांति शांति। प्रिय मित्रों, आप सभी को कीर्ति सुधा चैनल के माध्यम से स्वामी महेशानंद सरस्वती का सादर वंदे। मित्रों, मैं आज का ये जो वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इसमें मैं कुछ औषधियों का वर्णन करूँगा, वो आपके काम आ सकती है। क्योंकि अभी ये नवंबर दिसंबर का महीना, नवंबर खत्म होने वाला है और दिसंबर आने वाला है, तो इसमें सर्दी बढ़ेगी। तो सर्दी बढ़ेगी तो हमको क्या क्या खाना चाहिए, क्या क्या नहीं खाना चाहिए, एक तो ये ध्यान रखना है। और दूसरा, मैं एक बहुत अच्छा छोटा सा फार्मूला बता रहा हूँ। यदि प्रत्येक घर में इसको तैयार करके रखें तो आपको छोटी मोटी बीमारी से ये निजात दिलाएगा, आपको पाचन को ठीक रखेगा और आपके स्वास्थ्य में बहुत सहायता करेगा। क्योंकि हमारे शरीर के अंदर 3 दोष होते हैं। पहला दोष वात, दूसरा कफ, तीसरा पित्त। वो सबके शरीर में त्रिदोष हैं और तीनों दोषों में आपस में विसंगति आने से न्यून अधिक हो जाते हैं। तो एक दोष विकृत होता है तो वो दूसरे दोष को भी विकृत कर देता है और वो उनका बैलेंस खराब हो जाता है। तो इनबैलेंस होने से क्या होता है, शरीर रोगी हो जाता है। तो इस सर्दी के मौसम में प्रत्येक घर के अंदर सौंठ, काली मिर्च और पीपल छोटी, ये तीनों चीज़ों को समान मात्रा में लेकर और इनका बारीक पाउडर करके घर के अंदर रखो। तो इससे क्या होगा, हमारा जो तीनों दोषों का बैलेंस खराब हुआ है उसको ये ठीक करेगा। क्योंकि इसका नाम है त्रिकुटु, आयुर्वेद में इसको त्रिकुटु के नाम से जानते हैं। तो ये तीनों ही दोषों का समन करता है, वात का भी, पित्त का भी और कफ का भी। तो छोटी मोटी जुकाम है, खांसी है या थोड़ी बहुत हरारत शरीर को महसूस हो रही है, तो इसका आप सेवन आधी चम्मच 2.5 ग्राम सुबह, 2.5 ग्राम शाम गर्म जल से या शहद के साथ इसका सेवन कर सकते हैं। इसके बाद में आपको पथ्य और अपथ्य का भी ध्यान रखना है। तो पथ्य में क्या है, पथ्य में सात्विक भोजन जैसे मूंग की दाल है, पालक है, घिया है, तोरियों, टिंडा, टमाटर, बथुआ, मेथी आदि। और अपथ्य में आपको चावल, खीर, दही, मैदा, अचार, तली हुई चीज, गरिष्ठ भोजन और खटाई जैसे आम का अचार है, तो इनसे आपको बच के रहना चाहिए। और पानी भी आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में होगा तो आपको जुकाम भी नहीं होगी और आपको खांसी भी नहीं होगी। और ये चूर्ण जो बन जाएगा, ये चूर्ण आपकी अपच को ठीक करेगा, आपकी एसिडिटी को ठीक करेगा और आपकी कब्ज को भी तोड़ेगा। तो इतना अच्छा चूर्ण है ये, तो इसका सेवन जरूर करेंगे आप। और सर्दी के अंदर मैं आपको आगे आगे और वीडियो भी डालूंगा जो आपके जीवन में काम आएगा। क्योंकि आयुर्वेद हमारा एक जीवन का आधार है और आयुर्वेद के अंदर जो हमारे ऋषि महर्षियों ने जो दवाओं का उन्होंने वर्णन किया है, उल्लेख किया है, वो एक बहुत सुंदर है। तो उसके माध्यम से आप अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं। तो तन, शरीर, आपका तन और मन, ये कार्य आसानी से कर सकोगे इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो छोटा ही है लेकिन है बहुत काम का। तो मैं आप सभी से पुनः निवेदन करता हूँ, एक तो ऋतु के अनुसार आपको वस्त्र धारण करना चाहिए। अभी ठंडी बढ़ेगी तो आपको गर्म वस्त्रों का सेवन करना चाहिए। बाकी अगले वीडियो के तो आपके सबके जीवन में काम आएंगी।